सर यूपीएससी ना निकलने का कोई एक मेन कारण हो तो वो क्या होगा? देखिए कारण तो बहुत है, लेकिन एक मेन कारण यदि पूछा जाए तो ले बैक एटीट्यूड है। क्या आप इतना कैजुअल ले लेते हो एग्जाम को? क्या आपको लगता है आप बहुत पढ़ने में तेज हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, आप बहुत अच्छे प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट से पढ़ करके आए हैं और आपसे बढ़िया कोई जानता नहीं है? जिस दिन ये हो जाता है उस दिन आप मान के चलिएगा कि यूपीएससी में सिलेक्शन नहीं होगा। तो इस ले बैक एटीट्यूड को खत्म कर दीजिए, आपका यूपीएससी में सिलेक्शन हो।